बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चॉइस कूलिंग सेंटर की तरफ से जैसे कि रोज़ाना एक आपको वीडियो दिखाई जा रही है। आज हम चॉइस कूलिंग सेंटर पत्तों की तरफ से एक दिखाएंगे कि किस तरह एक फ्रिज को लीकेज ट्रेस की जाती है। ये एक फ्रिज थी, इसको हमने सबसे पहले प्रेशर दिया तो ये नीचे वाली प्लेट के अंदर इसकी लीकेज महसूस हुई। फिर हम देखें ये नीचे वाली प्लेट जो फ्रीज़र प्लेट है इसको खोल रहे हैं। इसके ये पेज खोल के हम जब ऊपर करेंगे तो आपको दिखाएंगे कि ये नीचे से लीक थी। ये देखें यहाँ थर्मोस्टेट की बेलोज लगी होती है, बेलोज को जंग आ गया था, इसलिए उसने पैप के साथ फ्रीज़र प्लेट के पैप के साथ ये देखें जंग आके लीक होगी। ये देखें लीक हो रही, बुलबुले निकल रहे हैं ना, ये लीक हो गई थी। फिर हमने इसको प्रेशर निकाल के इसको रगड़ दिया, रेगमार लगाया ताकि इसका कलर ऊपर से उतर जाए। फिर हमने ये सिल्वर के राड के साथ ये देखें टांका लगा दिया। बाज़ लोग मैजिक लगाते हैं लेकिन वो फिर उखड़ जाती कुछ देर बाद। हम सिल्वर के राड के साथ इसको वेल्डिंग करते हैं, टांका लगाते हैं ताकि ये बिल्कुल देर पर रहे। अब ये यहाँ से कभी भी इंशाल्लाह लीक नहीं होगी जिधर से हमने टांका लगाया। सिल्वर का टांका लगाने के बाद फिर हमने प्रेशर दिया, ये अभी भी लीक थी। फिर हमने इसका सेक्शन पैप जो है वो नंगा किया, पीछे से चादर उखेड़ के सेक्शन पैप, ये देखें यहाँ से भी ये लीक थी। फिर इधर से हमने पहले रेगमार लगा के उसको टांका लगाया लेकिन ये टांका कामयाब ना हो सका। फिर हमने पैप को काट कर इसका ये देखना पैप नया लगा दिया है। इसका पैप को जोड़ लगा देते हैं हम ताकि ये अच्छी तरह उसका टांका लग जाए और दोबारा लीक ना हो। ये देखें ये सेक्शन पैप यहाँ से उखाड़ा है हमने, ये देखें सेक्शन पैप की जगह जहाँ ये कंपनी ने फिट किया होता है, बुरी तरह ये जंग आया हुआ था और एक दो जगह से लीकेज थी। ये देखें ये हमने सेक्शन पैप को टांका लगा जोड़ लगा दिया है। फिर सेक्शन पैप को हम जोड़ लगा के दोबारा उसी जगह पे फिट कर दिया और अब ये देखें हम केमिकल मिला के उसमें डाल रहे हैं ताकि जो हमने थर्मोपोल निकाली थी सेक्शन पैप नंगा करने के लिए बिल्कुल उसी तरह जेन्युइन तरीके से हमने केमिकल डाल के ये देखें थर्मोपोल बन गई बिल्कुल जिस तरह कंपनी बनाती है, जिस तरह कंपनी थर्मोपोल डालती है उसी तरह हमने बिल्कुल वैसे के वैसा कर दिया जैसे कंपनी ने किया था। ठीक है जी। इसके बाद इसकी ये फ्रंट पट्टी जो थी ये भी गली हुई थी और फ्रंट पट्टी को हम ये देखें नई फ्रंट पट्टी लगा रहे हैं। पहले हमने फ्रंट पट्टी लगाई फिर उसके अंदर हम ये पिन्ने लगा रहे हैं। ये देखें लड़के ड्रिल के साथ पिन्ने लगा रहे हैं। फ्रंट पट्टी को पिन्ने लगा दी, पहले हमने दोनों साइड पे इसके टांके लगाए थे। अब ये एक साइड पे एक कॉर्नर पे एक पीस लगने वाला था तकरीबन 9-10 इंच का, ये भी यहाँ से चादर गली हुई थी तो हमने ये पीस लड़के हम पीस लगा रहे हैं। ऊपर का एक कॉर्नर और नीचे का कॉर्नर बिल्कुल सीधा करके हम वो वहाँ पीस फिट करके और वेल्डिंग कर दिया। ये देखें पीस वेल्डिंग करके फिर ये जहाँ टांके लगाए थे वहाँ हम ग्राइंडर के साथ बिल्कुल बराबर कर देंगे। ये देखें यहाँ भी वेल्डिंग के साथ टांका लगाया था फ्रंट पट्टी को, वो भी लड़का बराबर कर रहा है। ये देखें बिल्कुल बराबर कर देंगे। बराबर करके फिर इसके बाद जो पिन्ने लगाई थी कुछ उसको भी बराबर कर देंगे। फिर ये साइड पट्टी जो हम साइड पे पीस लगाया था वो जहाँ जहाँ टांके लगाए थे और पिन्ने लगाई थी वो भी लड़कों ने ग्राइंडर के साथ बराबर कर दी। ये देखो फ्रंट पट्टी की पिन्ने भी ग्राइंड करके बिल्कुल बराबर कर दी। ऊपर से हम फिर करेंगे पुटीन लगा देंगे, जहाँ जहाँ पिन्ने लगी हैं या यहाँ टांके लगे हैं जो ये साइड की पट्टी लगी है ये हमने बराबर कर दी। ये देखें ये फिर इसके बाद पुटीन लगा रहे हैं लड़के, जहाँ जहाँ हमने पीस लगाए हैं
वहाँ पुटीन लगा रहे हैं। ये नीचे से भी ख़राब था, नीचे भी पीस लगाए, उधर भी पुटीन लगा दी, और ये साइड पे पट्टी लगाई थी उधर भी हमने पुटीन लगा दी। ये पुटीन लगा के फिर जब ये पुटीन खुश्क हो जाएगी फिर हम इसको बिल्कुल रेगमार के साथ रगड़ के प्लेन कर देंगे। पहले लोहे वाले रेगमार के साथ रगड़ेंगे, फिर पानी वाला रेगमार लगाएंगे तो बिल्कुल बराबर होगी। अब वही नेक्स्ट अल्लाह हाफ़िज़। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। के बारी ख़त्म हो गई।